एक गांव में एक मेहनती किसान रहता था। उसके पास जमीन तो थी, पर मौसम की मार और गरीबी ने उसका जीवन कठिन बना दिया था। उसी गांव के पेड़ पर एक छोटी कमजोर और गरीब चिड़िया रहती थी। उसके पास न सुंदर पंख थे, न ही खाने को पर्याप्त दाने। एक दिन किसान अपने खेत में हल चला रहा था। थक कर वो पेड़ के नीचे बैठा और अपनी रोटी का टुकड़ा खाने लगा। तभी भूखी चिड़िया उसके पास आकर बैठ गई। किसान ने मुस्कुराते हुए रोटी का टुकड़ा उसके सामने रख दिया। चिड़िया खुशी से रोटी चुगने लगी। धीरे धीरे किसान रोज अपना थोड़ा सा भोजन चिड़िया को देने लगा। बदले में चिड़िया किसान के खेत में कीड़े मकोड़े खाकर उसकी फसल को सुरक्षित रखने लगी। किसान और चिड़िया की ये दोस्ती गांव भर में मिसाल बन गई।